ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ एवरीवन, वेलकम टू द चैनल। होर जी कितना सारे, आई होप तुम सारे वधिया होंगे। वर्ल्ड टूरिज्म डे के मौके पर चंडीगढ़ में एयर शो कंडक्ट किया गया है, जिसकी रिहर्सल्स चल रही है और कुछ ही दिनों में एयर शो है। वहाँ साथ में रोइंग भी हो रही है लेक पर, चॉपर परफॉर्म कर रहे हैं, रिहर्सल कर रहे हैं। मैं मॉर्निंग वॉक कर रहा हूँ और साथ में एयर शो की रिहर्सल देख रहा हूँ। बहुत मज़ा आ रहा है। वेरी नाइस, वेरी ब्यूटीफुल, वेरी थ्रिलिंग। अभी इतनी नीचे से जाएगा कि पानी भी उड़ेगा। वो देखिए पानी उड़ रहा है।